पड़ेगा। देखो वो नहीं लेता, वो सिर्फ डरते रहता है। टिट्टू क्यों, टिट्टू तू क्यों डरता है? टिट्टू तो सीखो कुछ, हमेशा पिंग करके भाग जाता है। ये है मिट्टू पावर, मिट्टू पावर है ये, मिट्टू पावर। डरता नहीं है मेरे से बिल्कुल भी, ये मिट्टू पावर है ना। मिट्टू मेरे से बिल्कुल भी नहीं डरता है, मेरे सारे सामान लेकर के भाग जाता है और फिर मुझसे फाइट भी करते रहता है। ये देखो देखो कैसे फाइट करता है, गुस्सा आता कैसे। हाँ ये फिंगर पे क्यों आता है? टैकू मिट्टू, टैकू मिट्टू।